तुमने भी तो ये नोटिस किया ही होगा कि हमें अचानक हिचकी आ जाती है, पर कभी सोचा है कि ये हिचकी हमें क्यों आती है? क्या सच में कोई हमें याद कर रहा होता है? लेकिन इसके पीछे का सच थोड़ा अलग है। देखो, हमारी बॉडी में एक मसल होती है जिसका नाम है डायफ्राम। ये मसल सांस लेने में मदद करती है। जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, ज़्यादा हंस देते हैं या ठंडी ड्रिंक पी लेते हैं तो डायफ्राम अचानक झटका लेती है। इसी वक्त हमारी वोकल कॉर्ड तुरंत बंद हो जाती है और निकलती है वो आवाज़ हिच। इसलिए हिचके का कनेक्शन प्यार से नहीं, साइंस से है। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए फैक्ट राजा को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।